बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करने हैं जी सारे खैरियत नाल होसन। नई वीडियो की नाज़र हैं जी। आज है जनाब बारिश लगी, सारे बंदे इंजॉय करने में बारिश है की गलियाँ भी नाल साफ हो गई, गलियाँ हुई सन तक्की सकने हो पत्थर वगैरह पुट्ठे होइए जाने होने से अगर तारा चढ़िया अज जो निशानी है पता लगना अगर तारा चढ़ी है। हूँ सर्दियों का आगाज़ हुई है, गलियाँ साफ सुथरियाँ हुई हैं जनाब। गलियाँ रोडां जनाब साफ सुथरियां होनी पियां, नाल बादशाह ने फायदे होने, नाल गलियाँ चलो साफ सुथरियां हो जानियां। जनाब तकी सकने हो बारिश भी इंजॉय करने में बंदे खलते भाई और भाई रमज़ान। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी जनाब क्या हाल है? बारिश इंजॉय करने में हो माशाल्लाह। तको ना जी असा भी एक दिहाड़ा सारे बचपन याद ताज़ा करने होने सा। वाह जी वाह। तको जी बाड़ियाँ पानी किस तरह खलते आ, इतनी बारिश हुई कि बारिश बाड़ियाँ पानी खली गया। और बारिश इंजॉय की ने फिर नहाओ ना जी कि नहाने ये पता लगना अं अगर तारा चढ़ी है तो पत्थर भी सारे पुट्ठे होइए। वाह जी वाह। हेलो निक्कियां जी मौजा हो गई, तको बारिश हुई तो पानी खली गया, तको किसी छाला मार रहे हैं इंजॉय कर रहे हैं। वाह जी वाह, वाह जी वाह। निक्कियां जी मौजा हो गई। ये क्या करने पे हो जी? छाला मारने हो, नहाने हो बारिशा च, इंजॉय कर रहे हो? हाँ जी तुसा क्या नया हाँ मारने यशी था बारिशा च छाला मार रहे हो? ठीक है ठीक है, शाबाश शाबाश। क्या करने में हो? हाँ मौजा मारी गयो। ये डूंगा पानी है या पेतला आ था लगी जानी बिच? वाह जी वाह। ठीक है ठीक है ठीक है। अगर जनाब है तो नज़ीर दुकाना पर रचने में पता नहीं समोसे बनाए ने कौन, ये पता लगना बंद ही है। चाहे समोसे पिछा अपना बनाने हो सन घर लगे खलते भाई और क्या हाल है? क्या कर रहे हो? बारिश नहाते हो हैं? और निके छाला मारे तू नहीं मारिया हैं? अच्छा नज़ीर साहब समोसे नहीं बनाए जनाब, थोड़ी देरी जी समोसे जनाब सही खिलाने हैं, मौसम आज इंजॉय कराने हैं सही। बाड़ियाँ ही पानी भरन गया। दरिया भी जनाब स्पीडा आई रहा हूँ, जरा बाकी कसर नहीं पानी वो बारिशा ना पूरा हो जैसी मजीद ऊपर आई जैसी पानी। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी सोहेल साहब उधर फिरने हैं जनाब।
ठीक हो गया बारिश क्या थोड़ी थोड़ी सी हुन तेज हो गई है। हाँ मैं तो किसी ने के मंदिर से हम 10% तक किसी ने व्यू ये डैम करना पे नाले बादशाह ने पानी जाना पे इधर किसी ने ये आस्ता आस्ता फुल हो जैसी जनाब लगी रही है तो बारिश इतना लगी हुई है वो 10 ये तो साहब बहुत ही क्या है बारिश में हां जो करी है सही है पानी सीजन अच्छा ना वो दरिया ना मिक्स होना दे सारा वो दरिया पीछे ये बादशाह में पानी है तो वो तो कितना पीछे में नजर इतना होती है वो पानी उधर पीछे ना जाओ उधर झुलने आ बादशाह ने तो कोई मिट्टी को पानी बादशाह सारा बनना पड़ा इतना भी कोई पता नहीं क्या बनती है ये बूम कच्चा है ये तो क्या है तो क्या है ये वहाँ मैं लगा दिया आई झगड़ा था देखी देखो ये हाथा सारा ये ढूंढना पड़ा ये हाथे में कितना नुकसान है तो मिट्टी कच्ची है तो बूम हाथा गया थी यार दिन उसी है कि हाथे ना कुल दरवाजे बंद हो गए चल उस पास बंद हो गए ना चलो ये जनाब बारिश इतनी हुई कि बाड़ियाँ तक वो पानी खाली गया चलो तक वो आस्ता आस्ता बल्ले बल्ले निकली चलो कौन ही अल्लाह खैर कर सी एहतियात करे आए या अल्लाह खैर ये सारियां बाड़ियाँ पानी खाली गया हूँ बाड़ियाँ पानी नहीं सुकन लगा जनाब बंगला डैम अच्छा होना अज तक जगह खाली मिली है एक दिहाड़ा उसी ये सारी जगह भरन जानी तकरीबन जिथे जिथे जी ग्रास लगे आ इतने जी पानी होना अज मतलब खाली है डैम बस तैयारियां च अपनी हसना पे बल्ले बने ये जनाब साहिब जी जनाब रस्ते जाने बल्ले बल्ले अस जाने दुश्वार रस्ते हैं जनाब पत्थर चिक्कड़ भी होया वा टंगे टा रहने का खतरा इसलिए हर चीज़ बाहर निकलती होनी पानी तक सकने जी बड़ी स्पीड नाल पानी आई दिया जी इसने भी नासब नहीं रहना रार पार होने वास्ते इतनी स्पीड है इसकी कि बंदा दे ही सकना छोटा सा समझी को सलाह भी है पिछे डावा निक्कियां निक्कियां वो फुल हो गई बड़ी स्पीड में पानी आई दिया पानी स्पीड चेक कर सकते हो जी आवाज़ चेक कर सकते हो शायद बड़ी आवाज़ ना अच्छी है स्पीड चेक करो पानी की स्पीड है आस्ता आस्ता जितना पानी है अच्छा पे फुल हो सी तो ये सारा जितना डैम छोटा जहा बनता हुआ है सारा फुल हो जाना इस पानी ना आस्ता आस्ता जनाब कोशिश कर रहे हैं जे पार चढ़ गया था पानी है स्पीड है भाई भी ट्राई करने पे डूंगा भी है यार तकने क्या बनना एक भाई है तो वो पार चढ़ गया फिर सोए असा भी हूँ बल्ले बल्ले तैयारियां जनाब है हिम्मत कर रहे हैं मतलब चढ़ी जा पार फाइनली अस पहुंची हैं जनाब पार पारे पास अस हूँ अस राह आई गए स्पीड तक वो पानी नहीं आस्ता आस्ता हूँ जुले अगे अगला मंजर तुसेंगी दसने अगे अगे नज़ारा है तो अगे दरिया भी है वो भी आस्ता आस्ता फुल होना पाया एक कस जनाब तकी कनो असन अपना वो पुराना कस है जिधर असा ने बड़े बड़े जितने भी
जिन्हें जिन्हें नहीं था यादा वो बस्तान के आने से बड़े जिसने बड़े को बोर हुआ है आने आने से असा इतना माल चारी तक गईयाँ चारने होने सा मंझा चारने होने सा सारी सारी दिहाड़ तक कसाई बने होने सा माल डंगर चारने होने सा किकर होना सी ये होना सी वो होना सी जेड़े जेड़े वीडियो तक सन वो अपनी अपनी पुरानी यादां की याद कर सन कि फलानी जगह क्या आना सी फलानी जगह क्या आना सी। ना वो कस रहे ना वो बंदे रहे हूँ ऐसा ऐसा हूँ पानी सारा डैम में शामिल होना पाया डैम तकरीबन वो जी पहुंची है ये सारी जगह फुल हो जानी जिसलै पानी से अपने फुल सतह प्रश्न ते पानी ये जगह सारी पानी डुब्बी होनी फुल होया होना पानी। ठीक है जी फिर उम्मीद करता ये अगर की वीडियो चंगी लगी लाइक सब्सक्राइब करी ओड़े मेरे चैनल की कमेंट भी दे कि वीडियो के जी बनती। ठीक है अल्लाह हाफिज़।